करदा नहीं care I'm a motherfucking millionaire इटली दी बे तो हमें बताने की कोई ज़रूरत नहीं है दोस्तों, ताकि आप इनको जानते हैं। यूट्यूब वाले बाबा हैं दोस्तों, और यूट्यूब से इतना ज़्यादा पैसा कमा के इन्होंने जाके भाई 1 करोड़ का इन्होंने स्कूल बनवाया और एक घर भी बनवाया अपने लिए। और अभी रिसेंट में अभी आप जो देख रहे वीडियो, कार लिया स्कॉर्पियो S3 भाई। तो आप लोग भी यूट्यूब पे काम करें दोस्तों, और सभी भाई को सपोर्ट करें, लाइक सब्सक्राइब ज़्यादा से ज़्यादा करें दोस्तों।